कि हम लोग प्लांट टिश्यूज के बारे में पढ़ रहे थे और हमने पिछले क्लास में वी स्टडीड अबाउट परमानेंट टिश्यूज। उसमें हमने ये पढ़ा दैट परमानेंट टिश्यू इज दैट टिश्यू द सेल्स ऑफ विच आर मेच्योर, दे हैव अंडरगोन डिफरेंशिएशन एंड दे हैव लॉस्ट द एबिलिटी टू डिवाइड, राइट। फिर उसके बाद हमने ये पढ़ा था कि परमानेंट टिश्यू जो होता है प्लांट्स में, इट्स ऑफ टू टाइप्स। वन इज सिंपल परमानेंट टिश्यू एंड सेकेंड टाइप इज कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू। नाउ व्हाट डू वी मीन बाय सिंपल परमानेंट टिश्यू एंड कॉम्प्लेक्स परमानेंट टिश्यू? सिंपल परमानेंट टिश्यू इज दैट टाइप ऑफ टिश्यू विच इज मेड अप ऑफ सिमिलर काइंड ऑफ सेल्स, सिमिलर टाइप ऑफ सेल्स हैविंग कॉमन ऑरिजिन, कॉमन फंक्शन। तो उसमें हमने ये पढ़ा था कि सिंपल परमानेंट टिश्यू इज फर्दर डिवाइडेड इनटू, वन इज पैरेन्काइमा टिश्यू और सिंपली कॉल्ड एज पैरेन्काइमा, सेकंड इज कॉलेनकाइमा एंड थर्ड इज स्क्लेरेनकाइमा। तो दीज आर थ्री टाइप्स ऑफ द सिंपल परमानेंट टिश्यूज विच आर फाउंड इन प्लांट्स अबाउट विच वी हैव स्टडीड इन आवर प्रीवियस क्लास। देन today we are going to study about second type of permanent tissue, that's called as complex permanent tissue. Complex permanent tissue is that type of tissue which is made up of different types of cells having different structure but they have similar function. So complex permanent tissue is further divided into two types. It is divided into xylem and it is divided into phloem. Xylem is the tissue which helps in the conduction of water in plants, and phloem is that tissue which helps in the conduction of food. Now, both xylem and phloem are made up of different types of cells. That's why they are complex permanent tissues, right? Xylem jo hai, it is made up of four types of cells. First type of cell is, they are called as tracheids. Second type of cell is called as vessels. Third type of cell is, that's called as xylem parenchyma, and fourth type is, that is xylem fibers. तो ये चार किस्म के cells का बना हुआ है xylem, जिसमें ये चारों किस्म के cell जो है इनका structure different है। Tracheids है, vessels है, xylem parenchyma है और xylem fibers है। इसी तरह से second type of complex tissue is the phloem, which helps in the conduction of food. Phloem jo hai, it's made up of again four types of cells. One is sieve tube or sieve tube elements. Number second is, that's called as companion cell. Number third is what is called as phloem parenchyma. And number fourth is, that is phloem fibers. So xylem is made up of four different types of cells and phloem is also made up of different four types of cells. Now we will study these four types of xylem cells one by one and then four types of the phloem cells one by one. Let's first take the xylem. So as we studied that xylem is made up of four types of cells. The first type of cell is, they are called as tracheids. Now, when I will draw a structure of a tracheid simply looks like this. This is the simple structure of a tracheid cell. So, tracheid cell, it looks like this. When we see tracheids are those cells of the xylem which are elongated. So, number first, they are elongated cells. They are elongated cells. Elongated cells का मतलब है इनकी length जो होती है वो length में जब अच्छे खासे लंबे होते हैं. These tracheids are dead cells. ये tracheids जो होती हैं ये dead cells होती हैं. Start में तो ये living होती हैं, लेकिन बाद में ये dead हो जाती हैं. क्यों dead हो जाती हैं? क्योंकि इनकी cell के ऊपर lignin की deposition हो जाती है, right? So they have a lignified wall. They have a lignified wall. In tracheids ka wall jo hai, usme lignin ki deposition ho jati hai. And they have a wide lumen. Wide lumen ka matlab hai,
कि ट्रैकीट के अंदर जो जगह होती है उसको ल्यूमिन कहा जाता है। एज ए सेल इसके अंदर जो जगह होती है उसको ल्यूमिन कहा जाता है, और इन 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 ट्रैकीट सेल्स का ल्यूमिन जो है वो थोड़ा चौड़ा होता है, वो वाइड होता है। नाउ ट्रैकीट चूंकि लंबी सेल्स होती हैं, तो जब हम इनकी लेंथ देखते हैं, देयर लेंथ वेरीज फ्रॉम, इनकी लेंथ जो है इट वेरीज फ्रॉम 1 to 6 mm, राइट। इनकी लेंथ जो होती है इट वेरीज फ्रॉम 1 to 6 mm। नाउ जब हम ट्रैकीट्स का एंड्स देखते हैं, जैसे मैंने यहां पर ट्रैकीट का एंड बनाया है, इनके एंड जो होते हैं वो पॉइंटेड भी हो सकते हैं, जैसे आपको यहां पर डायग्राम में नजर आ रहा है, या ये राउंड भी हो सकते हैं इस तरह से। तो दे हैव टेपरिंग टेपरिंग और राउंडेड एंड्स, इनके एंड्स जो होते हैं वो टेपरिंग होते हैं या वो टेपरिंग होते हैं या वो राउंड होते हैं। सो दे हैव राउंड और टेपरिंग एंड्स। नाउ एक और इंपॉर्टेंट खासियत जो ट्रैकीट्स की है, दैट दे हैव सेकेंडरी थिकनिंग्स ऑन देयर वॉल्स, इनके वॉल्स के ऊपर सेकेंडरी थिकनिंग्स होती हैं, लिग्निन की डिपोजिशन और ज्यादा हो जाती है, राइट। सो दे हैव सेकेंडरी थिकनिंग्स ऑफ लिग्निन प्रेजेंट ऑन देयर वॉल, उसकी वजह से जो ट्रैकीट्स के ऊपर जो डिपोजिशन हो जाती है लिग्निन की, उसकी वजह से डिफरेंट पैटर्न्स बन जाते हैं। द फर्स्ट पैटर्न इज दैट्स कॉल्ड एज एन्युलर, द फर्स्ट पैटर्न इज कॉल्ड एज एन्युलर, सेकेंड इज कॉल्ड एज रेटिकुलेट विच मीन्स नेट लाइक, थर्ड इज कॉल्ड एज स्केलरीफॉर्म, स्केलरीफॉर्म विच इज लैडर लाइक, एंड फोर्थ इज द पिटेड, जैसे आपको यहां पर नजर आ रहा है पिटेड पिट्स, छोटे छोटे पिट्स होते हैं, छोटे छोटे होल्स आपको नजर आते हैं, जैसे यहां पर आपको नजर आता है। तो जब इनके ऊपर सेकेंडरी की डिपोजिशन हो जाती है लिग्निन की, तो इनके वॉल के ऊपर मुख्तलिफ किस्म के डिजाइन बनते हैं, एन्युलेट बनता है, रेटिकुलेट बनता है, नेट रेटिकुलेट जो होता है वो नेट नेट लाइक थिकनिंग्स होती हैं, या स्केलरीफॉर्म जो होती हैं वो जो है लैडर के जैसी होती हैं, सीढ़ियों के जैसी थिकनिंग्स नजर आती हैं, या पिटेड होती हैं, या वो पिट्स के ऊपर जैसी नजर आती हैं। तो ट्रैकीट जो हैं, क्योंकि इन इनमें छोटे छोटे होल्स होते हैं, हम कह सकते हैं इनको छोटे छोटे होल्स होते हैं, इन होल्स को पिट्स कहा जाता है, इनको पिट्स कहा जाता है। इन्हीं पिट्स की मदद से ट्रैकीट्स के अंदर पानी चला जाता है और ट्रैकीट्स के बाहर पानी आ जाता है, और इन्हीं पिट्स के जरिए एक ट्रैकीट से दूसरे ट्रैकीट में पानी जो है वो दाखिल हो जाता है, और इस तरह से जाइलम जो है वो इन ट्रैकीट्स की मदद से वाटर को कंडक्ट करता है। सो दिस इज फर्स्ट टाइप ऑफ सेल विच इज प्रेजेंट इन जाइलम, दैट इज ट्रैकीट। नंबर सेकेंड टाइप ऑफ सेल विच इज फाउंड इन दिस ट्रैकीट, दैट इज उसको उनको वेसल कहा जाता है, सेकेंड इज वेसल। नाउ वेसल्स आर अनदर टाइप ऑफ सेल्स विच आर स्पेसिफिक टू एंजियोस्पर्म्स, में ही वेसल्स पाए जाते हैं, जिम्नोस्पर्म्स में वेसल्स पाए नहीं जाते हैं, राइट। तो वेसल्स जो हैं ये कुछ आपको इस तरह की सेल्स नजर आती हैं, ये बिल्कुल आपको ड्रम के जैसी नजर आती हैं ये वेसल्स, राइट। और इनके एंड वॉल पर आपको जो है इस तरह नजर आते हैं छोटे छोटे परफोरेशंस या छोटे छोटे होल्स, राइट। तो ये वेसल्स आपको इस तरह से नजर आती हैं। सो दीज वेसल्स आर ड्रम शेप्ड सेल्स, इनकी शेप जो होती है वो ड्रम के जैसी होती है। नाउ जब हम देखते हैं फ्लोइम में, ये वेसल जो है दे आर स्टैक्ड ओवर ईच अदर, इस वेसल के ऊपर एक और वेसल इस तरह से होगी, इस वेसल के नीचे एक और वेसल इस तरह से होगी, राइट। तो इस तरह से ये वेसल जो हैं ये एक दूसरे के ऊपर मौजूद होते हैं, और इनके एंड वॉल्स पर ये छोटे छोटे होल्स आपको नजर आते हैं, इसको इनको परफोरेशन कहा जाता है, दीज होल्स आर कॉल्ड एज परफोरेशन। सिंस दीज परफोरेशंस आर प्रेजेंट ऑन द एंड वॉल्स ऑफ द वेसल्स, सो ये जैसे प्लेट नजर आते हैं, सो दे आर कॉल्ड एज परफोरेशन प्लेट, इसको परफोरेशन प्लेट्स कहा जाता है। नाउ इट इज थ्रू दीज परफोरेशन प्लेट्स दैट These vessels are connected with each other. ये पानी जो है वो एक वेसल से दूसरे वेसल में इन्हीं perforations, इन्हीं holes के जरिए चला जाता है through these perforation plates. तो
Perforation plates जो हैं, they help in the conduction of or movement of water from one vessel to another vessel. Now कभी ऐसा भी होता है कि vessels जो हैं, इनके बीच में ये perforation plates जो हैं, ये all together खत्म हो जाती हैं. Perforation plates खत्म हो जाते हैं, dissolve हो जाते हैं. तो वहाँ पर आपको हमें नजर क्या आता है, हमें ये इसमें सारी vessels जो हैं, वो मिल जाती हैं एक दूसरे के साथ और हमें वो अलग अलग नजर नहीं आती हैं, बल्कि पूरी एक लंबी जैसी कतार, एक सेल जैसी, एक ही सेल है ये, उस तरह ये नजर आती है. तो देन उस टाइम पर वेसल को सिनसाइट्स कहा जाता है. सिनसाइट्स, राइट? सिनसाइट्स जो है, दे आर दोस वेसल्स विच हैव बीन फॉर्मड बिकॉज ऑफ द डिसोल्यूशन ऑफ द परफोरेशन प्लेट्स बिटवीन डिफरेंट वेसल सेल्स, जिसकी वजह से ये वेसल्स जो हैं, बहुत सारी वेसल्स आपको कंटिन्यूअसली मिल जाती हैं. वेसल्स की जब हम लेंथ देखते हैं, देयर लेंथ वेरीज फ्रॉम 1 to 10 सेंटीमीटर इनकी लेंथ हो सकती है, राइट? सो दिस इज अबाउट द वेसल्स. नंबर थर्ड टाइप ऑफ सेल विच इज फाउंड इन दिस जाइलम, दैट इज जाइलम पैरेन्काइमा. Xylem parenchyma जो है, they are simple parenchyma cells, जो हमने अपने पिछले लेक्चर में पढ़ा parenchyma cells की जो खासियत होती है, right? वही parenchyma cells xylem में मौजूद होती हैं. These parenchyma cells are living cells, they have cellulose, cell wall, right? And ये parenchyma cells जो हैं, ये क्या करते हैं, they store food, ये food को store करते हैं. And besides that, besides storage of food, ये xylem में वाटर कंडक्शन में भी हेल्प करती हैं. तो दी जाइलम पैरेन्काइमा आर नॉर्मल पैरेन्काइमा सेल्स विच आर फाउंड एल्सवेयर इन अदर पार्ट ऑफ द प्लांट, एंड दे आर दोस पैरेन्काइमा सेल्स जिसके बारे में हमने पढ़ा था, दे आर लिविंग सेल्स एंड दे स्टोर फूड, बिसाइड्स दे हेल्प इन द कंडक्शन ऑफ वाटर. एंड नंबर फोर्थ टाइप ऑफ सेल विच इज फाउंड इन जाइलम इज जाइलम फाइबर्स. जाइलम फाइबर जो है, ये एक्चुअली है क्या, वट इज देयर नेचर? देयर नेचर इज that they are sclerenchymatous in nature. ये basically sclerenchymatous cells होती हैं. तो sclerenchymatous cells की खासियत भी हमने characters भी पढ़े हैं. Sclerenchymatous cells are those cells which have thick lignified walls. They are dead cells, right? ये dead cells होती हैं और इनका lumen जो होता है वो narrow होता है. So they have lignified cell wall. राइट, दे आर डेड सेल्स, ये डेड सेल्स होती हैं. एंड चूंकि जाइलम फाइबर्स की वॉल के ऊपर बहुत लिग्निन की डिपोजिशन होती है, उस वजह से जाइलम फाइबर जो हैं, इनमें अंदर जो ल्यूमिन होता है, जो जगह होती है फाइबर के अंदर, जो जगह होती है वो बहुत कम होती है. सो दे हैव नैरो ल्यूमिन. इनका ल्यूमिन जो होता है वो काफी नैरो होता है. वट इज बेसिकली द फंक्शन ऑफ दीज जाइलम फाइबर्स? जब हम जाइलम फाइबर्स देखते हैं, राइट, जाइलम फाइबर्स आर ऑफ टू टाइप्स, जैसे मैंने आपको ऑलरेडी कहा है. वन इज दे आर कॉल्ड एज लिब्रीफॉर्म फाइबर्स. जाइलम में दो किस्म के फाइबर्स होते हैं. एक होता है लिब्रीफॉर्म फाइबर्स. लिब्रीफॉर्म फाइबर्स हैव थिक वॉल एंड दे हैव सिंपल पिट्स. दे हैव थिक वॉल्स एंड दे हैव सिंपल पिट्स. इसी तरह से दूसरे किस्म का फाइबर जो जाइलम में होता है, उनको वुड फाइबर कहा जाता है. जाइलम उनको, दैट्स कॉल्ड एज वुड फाइबर उनको कहा जाता है, या उनको, सॉरी, उनको फाइबर ट्रैकीड्स कहा जाता है. आप लिख सकते हैं दैट दे आर कॉल्ड एज फाइबर ट्रैकीड्स उनको कहा जाता है. फाइबर ट्रैकीड जो है, दे हैव थिन वॉल. उनका वॉल जो होता है वो थिन होता है. And they have bordered pits. और इनमें pits जिस किस्म के होते हैं वो bordered pits होते हैं. So what is the function of xylem fibers in the xylem? Xylem fiber जो हैं, जो कि ये sclerenchymatous in nature होती हैं, they provide additional mechanical support. ये xylem को मजबूत बनाती हैं, ये plant को support देती हैं, ये plant को मजबूत बनाती हैं. So they provide additional mechanical support. पहला function these xylem fibers. और उसके साथ साथ ये xylem fibers जो हैं, they also help in the conduction of water. ये water conduction में भी help करते हैं. So in this way, xylem जो है, it is made up of four types of cells. One is tracheids, vessels, xylem parenchyma, and xylem fibers.
Then let's move to second type of complex permanent tissue, that's called as phloem. Now phloem ke bare mein humne ye padha that phloem is second type of complex permanent tissue which is found in plants, right? Phloem jo ki complex permanent tissue hai, it's also made up of four types of cells. One is CU tube, second is companion cell, third is phloem parenchyma, and fourth is phloem fibers. Number first jo hai, they are called as sieve tubes, unko kaha jata hai, ya sieve tube element bhi unko kaha jata hai. Sieve hum kehte hain chhani ko, jis tarah se hum chai chhani ki madad se jo hai wo hum usko saaf kiya jata hai, chhana jata hai, to usi tarah se ye sieve tube ka cells ka naam bhi isliye pada hai kyunki jab hum dekhte hain in sieve cells mein chote chote pits hote hain, chote chote holes hote hain, उसकी वजह से ये सीव के जैसी नजर आती हैं, ये छानी के जैसी नजर आती हैं, इसलिए इनको सीव सेल्स कहा जाता है या सीव ट्यूब्स कहा जाता है. तो जब हम सीव ट्यूब्स देखते हैं, राइट, दीज सीव ट्यूब्स ये भी कुछ लंबी सेल्स होती हैं, और जब हम इनका एंड वॉल्स देखते हैं तो आपको इनके एंड वॉल्स पर बिल्कुल इस तरह से परफोरेशन नजर आती हैं, ये छानियों के जैसी नजर आती हैं, और यहां पर आपको इनमें पिट्स छोटे छोटे नजर आते हैं, राइट. So these sieve tubes have basically sieve, इनको sieve plates कहा जाता है, sieve plates. So they have sieve plates. Sieve plates जो हैं, ये इनके end walls पर भी होते हैं और ये इनके side walls पर भी होते हैं, और इनमें छोटे छोटे pits होते हैं, छोटे छोटे holes होते हैं, जिस छोटे छोटे perforations होती हैं, जिसकी मदद से food जो है वो transfer होता है from one sieve element or sieve cell to another sieve cell. Right, these sieve cells are initially living cells. They are living cells. Actually, they are living cells without nucleus. इनके बारे में यही important चीज है कि ये sieve tubes जो होती हैं, ये living cells होती हैं. Right, ये living cells होती हैं, और living cells के साथ साथ इनकी खासियत ये है that they are without nucleus. So they are probably the only cells which are living but without in nucleus. These sieve tubes, right? So this is first type of cell which is comprised of this phloem. Second type is type of the cell present in phloem is that's called as companion cell. Companion cells jo hain, they are very closely this attached with the sieve tubes. Wo bilkul companion cells is tarah se bilkul saath mein hoti hain ek sieve cell ke ya sieve tube ke cell ke saath. Companion cells jo hoti hain, इनको companions क्यों कहा जाता है? Companion means साथी, इसलिए क्योंकि इनका origin जो होता है, इनका origin और sieve tubes का origin same होता है. Companion cells and sieve tube cells originate from same type of the mother cell. इनका origin एक ही जैसा होता है, और ये हमेशा एक दूसरे के साथ नजदीक होते हैं. इनके बीच में plasmodesmatal connections होती हैं. So these companion cell and the sieve tube cells are connected with each other through plasmodesmata. तो ये काफी एक दूसरे के नजदीक में होती हैं, एक दूसरे के साथ connected होती हैं, और इनका origin भी same होता है. That's why they are called as companion cells. These companion cells are thin-walled. They are thin-walled living cells. ये companion cells जो होती हैं, ये thin-walled होती हैं, और ये living cells होती हैं. Right? They are only found in angiosperms. They are only found in angiosperms. ये सिर्फ angiosperms में पाई जाती हैं. Angiosperm के phloem में ही ये companion cells पाई जाती हैं. Whereas in gymnosperms, these companion cells are absent in the phloem. Instead, in gymnosperms, instead of companion cells, gymnosperms में एक दूसरी किस्म की cell होती है. That's called as albuminous cell, उसको कहा जाता है, जो gymnosperms में present होती है. Right? तो ये companion cell जो होती हैं, ये living cells होती हैं, ये connected होती हैं sieve tubes के cells के साथ through plasmodesmata. इनका origin same होता है. ये companion cells जो होती हैं, they actively help in the conduction of food. Right? ये sieve tubes को help करती हैं food को conduct करने में, food को transport करने में. Right? So this is second type of cell which is found in phloem. Third type of cell which is found in phloem is that is phloem
पेरेन्काइमा, फ्लोएम पेरेन्काइमा इज अगेन, जिस तरह से जाइलम में पेरेन्काइमा सेल्स होती हैं विच आर नॉर्मल पेरेन्काइमा सेल्स, उसी तरह से फ्लोएम में भी आपको छोटी छोटी सेल्स नजर आएंगी। दीज सेल्स आर व्हाट कॉल्ड एज फ्लोएम पेरेन्काइमा, इनको कहा जाता है। नाउ दीज फ्लोएम पेरेन्काइमा सेल्स जो होती हैं, ये स्टार्ट में फ्लोएम में प्रेजेंट नहीं होती हैं। सो दे आर एब्सेंट इन प्राइमरी फ्लोएम, दे आर एब्सेंट इन प्राइमरी फ्लोएम। जब प्लांट में इनिशियली जब प्लांट नया होता है तो उसमें प्राइमरी फ्लोएम होता है, प्राइमरी फ्लोएम में ये फ्लोएम पेरेन्काइमा जो है वो एब्सेंट होते हैं। लेकिन जब प्लांट बड़ा हो जाता है और उसमें सेकेंडरी फ्लोएम डेवलप हो जाता है, तो उस टाइम पर सेकेंडरी फ्लोएम में ये फ्लोएम पेरेन्काइमा डेवलप हो जाता है। सो दे आर प्रेजेंट इन सेकेंडरी फ्लोएम, ये सेकेंडरी फ्लोएम में प्रेजेंट होती हैं ये फ्लोएम पेरेन्काइमा सेल्स। फ्लोएम पेरेन्काइमा सेल्स जो हैं, इनका काम, ये नॉर्मल पेरेन्काइमा सेल्स होती हैं, दे आर लिविंग सेल्स, और इनका काम है स्टोरेज ऑफ फूड। बिसाइड स्टोरेज ऑफ फूड, दे ऑल्सो हेल्प इन द ट्रांसपोर्ट ऑफ फूड। And then we have fourth and last type of cell which is found in phloem, that is phloem fibers. Again, जिस तरह से xylem में xylem fibers होती हैं जो sclerenchymatous in nature होती हैं, उसी तरह से phloem में आपको लंबी लंबी cells इस तरह से नजर आएंगी, लंबी लंबी thick walled cells आपको नजर आएंगी। These thick walled cells are called as phloem fibers, उनको phloem fibers कहा जाता है। These phloem fibers are again, they are sclerenchymatous in nature. इनका nature जो होता है वो sclerenchymatous होता है, और they have thick lignified walls, and इनका function, main function जो ये है, that they provide additional mechanical support. Besides that, they also help in the conduction of this, they also help in the conduction of what's called as the food, ये food को conduct करने में help करती हैं, right? तो जब हम phloem fibers देखते हैं, इस तरह से जो है ये phloem, it's made up of say four cells, sieve tube है, companion cell है, phloem parenchyma है और phloem fibers हैं। So in this way, this is about the permanent tissues. और इस तरह से आज हमारा ये यहाँ पर जो है टिश्यूज, जो प्लांट्स में डिफरेंट टाइप्स ऑफ टिश्यूज जो होते हैं, वो यहाँ पर एंड होता है। इंशाल्लाह सी यू अगेन इन नेक्स्ट क्लास। थैंक यू वेरी मच।